अमेज़न जंगल, जिसे अमेज़न रेन फॉरेस्ट या अमेज़ोनिया के नाम से भी जाना जाता है, दुनिया का सबसे बड़ा और सबसे बायोडायवर्सिटी वाला वर्षावन है। ये साउथ अमेरिका में फैला हुआ है और मुख्य रूप से ब्राज़ील, पेरू, कोलंबिया, वेनेजुला, इक्वाडोर, बोलिविया, गुयाना, सूरीनाम और फ्रेंच गुयाना जैसे देशों में मौजूद है। ये जंगल अमेज़न नदी के विशाल बेसिन में फैला है, जो दुनिया की सबसे बड़ी नदी है। अमेज़न जंगल लगभग 55 लाख वर्ग किलोमीटर क्षेत्र में फैला है। अमेज़न धरती में जितने भी वर्षावन हैं, उसका आधा हिस्सा है। अमेज़न रेन फॉरेस्ट में 4 करोड़ से अधिक प्रजातियां पाई जाती है, जिसमें 25 लाख कीड़े, 4000 पौधे और 2200 मछलियाँ, 1294 चिड़िया, 427 स्तनधारी जीव और 378 रेंगने वाले जानवर शामिल हैं। यहाँ जैगुआर, अमेज़न डॉल्फिन, पिरान्हा मछली, मैका तोता और एनाकोंडा जैसे अनोखे जीव मौजूद हैं। कई प्रजातियाँ अभी भी अनदेखी है और वैज्ञानिकों द्वारा खोजी जा रही है। अमेज़न रेन फॉरेस्ट के पौधे दुनिया की कई दवाइयों का जरिया है। एग्जाम्पल के लिए जैसे कैंसर और मलेरिया जैसी बीमारियों की दवाएं यहाँ के पौधे से बनाई जाती हैं। यहाँ की वनस्पतियों में औषधीय गुण वाले पेड़ पौधे जैसे क्विनाइन, जिससे मलेरिया की दवा बनती है, शामिल है। जलवायु और पर्यावरण। अमेज़न जंगल दुनिया की जलवायु को कंट्रोल करने में अहम भूमिका निभाता है और ये दुनिया की 20% ऑक्सीजन का प्रोडक्शन करता है। यहाँ की जलवायु गर्म है, जहाँ साल भर बारिश होती है और औसतन टेम्परेचर 25 से 30 डिग्री सेल्सियस रहता है। स्वदेशी जनजातियाँ। इंडिजीनियस ट्राइब। अमेज़न रेन फॉरेस्ट में 400 से अधिक स्वदेशी जनजातियाँ रहती हैं, जिसमें से कई अभी भी बाहरी दुनिया से संपर्क में नहीं हैं। ये जनजातियाँ अपनी तहजीब, भाषा और रिवायतों को संभाल कर रखे हुए हैं। वैसे जंगल की कटाई, अवैध लकड़ी कटाई, खनन, कृषि और सड़क निर्माण की वजह से अमेज़न रेन फॉरेस्ट का बड़ा हिस्सा बर्बाद हो रहा है। हर साल हजारों वर्ग किलोमीटर जंगल काटा जाता है। बढ़ता तापमान और सूखा जंगल को अफेक्ट कर रहा है। हिफाजत के लिए कई इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशन और सरकारें काम कर रही है, जैसे संरक्षित क्षेत्र बनाना और जंगल कटाई पर रोक लगाना है। अमेज़न नदी में इतना पानी है कि ये दुनिया की सभी नदियों में कुल जितना पानी है उसका 20% हिस्सा है। अमेज़न जंगल इतना घना है कि सूरज की रोशनी ज़मीन तक नहीं पहुंच पाती, जिसे कैपोनी इफेक्ट कहते हैं। अमेज़न जंगल पृथ्वी का एक अनोखा खजाना है, जो बायोडायवर्सिटी, जलवायु संतुलन यानी क्लाइमेट बैलेंस और स्वदेशी संस्कृतियों के लिए बहुत ही ज़रूरी है। यहाँ की कुछ मछलियाँ जैसे इलेक्ट्रिक ईल बिजली पैदा कर सकती है। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए बाय।